अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं तो भाई शहजाद शाह और तुसी वेख रहे हैं शहजाद शाह ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आज दोस्तों की बात है जनाब 17 बकरा की लाट लैके काफ़ी दोस्तों की फरमाइश होती है कि शहजाद भाई 2 दांत खस्सी बकरे लैके आओ। आज दोस्तों की फरमाइश है जनाब 17 बकरा की लाट लैके माशाल्लाह गोल गोशत दे भरे और माशाल्लाह गोशत दी थैलियाँ वजन भी माशाल्लाह इन्होंने दस दे जाइए 80 तो 85 kg जिंदा वजन और माशाल्लाह 50-55 kg गोशत वाले और माशाल्लाह एक बकरा 100 प्लस वाला बकरा भी है जिसका वजन तकरीबन है 65 kg गोशत। और माशाल्लाह जी बकरे तुम चेक करा रहे हैं, ए बकरे जेडे तुम चेक करा रहे हैं ये हिक्के पिंड तो हिक्के थां तो बकरे खरीदो, लेकिन जगह लैदा है। ये बकरे 8 बकरे ने, बाकी है माशाल्लाह 7 बकरे ने। 7 बकरे तुम चलते फिरते चेक करा रहे हैं, नाले हवाला देंदे जाइए ताकि भाइयों को पता चले कि किस तरह के बकरे ने और माशाल्लाह चलते फिरते चेक करा देने हैं। बाकी मजीद तुम एंड ते जेड़ा ना जोड़ा जोड़ा करके चेक करावना है ताकि तुम मुकम्मल इन्फॉर्मेशन मिले। और भाइयों को गुजारिश है कि साड़ी वीडियो पूरी वेखन ताकि तुम मुकम्मल वीडियो का पता चले कि किस तरह के बकरे ने और रेट किस तरह के चल रहे हैं। मंडी के भी तुम रेट चेक करने और इंशाल्लाह शहजाद गोट फार्म का रेट बिल्कुल मुनासिब हो सी। और माशाल्लाह बकरे भी इंशाल्लाह बहुत ही अच्छे बकरे ने। कोई दोस्त आके खरीदना चाहे, लोकेशन तहसील हासिलपुर जिला सन बहावलपुर लगता है, हेड इस्लाम दरिया 7 लोग रिहायशियाँ सी मेन रोड के नाल अपनी रिहायश है। जिला बिहाड़ी सानू ना लगता है 35-40 किलोमीटर तो दूर है। बाकी माशाल्लाह बकरे चेक करा रहे हैं जी, ए माशाल्लाह चलते फिरते चेक कर सकते हैं। ये 8 बकरा की लाट तुम चलते फिरते चेक करा रहे हैं। ए माशाल्लाह जी 7 बकरा की लाट है और 2 बकरे माशाल्लाह अलहदा ने वो भी तुम वीडियो के चेक कराने ने। बाकी माशाल्लाह 15 बकरे 17 बकरे खरीदे ने, 7 बकरे एक जा तो खरीदे ने और 8 बकरे एक जा तो खरीदे ने, 2 एक जा तो खरीदे ने। जिमें जिमें खरीदे ने उवें अज की फ्रैश वीडियो है पई उवें तुम चेक करा रहे हैं। बाकी वीडियो तुम एंड ते वेखनी है और जो दोस्तों ने नवे चैनल थे चैनल सबसक्राइब किया सबसक्राइब को घंटी दबा दो ताकि इस तरह की हर नोटिफिकेशन पहुंच रहे। ये जी माशाल्लाह चलते फिरते चेक करा देना है। बाकी लोकेशन दा दी है और माशाल्लाह बकरे भी माशाल्लाह बहुत ही प्यारे बकरे। मंडी का रेट भी तुम चेक करने और इंशाल्लाह शहजाद गोट फार्म का रेट भी इंशाल्लाह आज का मुनासिब है। वीडियो तुम एंड ते वेखी माशाल्लाह बकरे तुम चेक करो गोल बकरे ने गोशत दे भरे हुए सफेद मक्खी चीने सफेद ताल दे माशाल्लाह बहुत ही आउट क्लास दे बकरे और माशाल्लाह बेहतरीन चीज़ा ने। ए जी माशाल्लाह चलते फिरते चेक करा दी बिल्कुल गोशत भरे गोल बकरे ने माशाल्लाह। ए जी चेक करो खट्टे मक्खी चीने और सफ़ेद मक्खी चीने और कलर ही माशाल्लाह प्यारे बकरा दे बहुत ही प्यारे बकरे माशाल्लाह लेके आए हैं। ए जी चेक करो माशाल्लाह। बाकी ना जोड़ा जोड़ा करके चेक करा देने इस लाट दे विचों। बाकी वीडियो तुम एंड तक वेखनी है। ये जी माशाल्लाह पहले नंबर ते खट्टा मक्खी चीना जोड़ा चेक करा दिए माशाल्लाह जिंदा वजन इन्हों का 85 kg जिंदा वजन 50 तो 55 किलो गोशत 70% गोशत इंशाल्लाह 100 चो 70% गोशत दस रहे हैं क्योंकि माशाल्लाह बेहतरीन तैयारी है। और गोशत दी थैलियां ने माशाल्लाह गोशत ज्यादा हड्डी कम है और माशाल्लाह चौड़े सीने दे विच। ए जी माशाल्लाह चेक करो बहुत ही कमाल का बकरा है। ए जी चेक करो माशाल्लाह हेल्दी बकरे ने माशाल्लाह मुँह 2 दांत फ्रैश 2 दांत जी। ए जी चेक करो माशाल्लाह कमाल दी चीज़ां ने चौड़े सीने दे विच। ए जी दूसरे नंबर ते चेक करो माशाल्लाह कमाल दा माशाल्लाह बकरा जी चौड़े सीने दे विच माशाल्लाह बरीक पशम जी बरीक जेल दे विच माशाल्लाह शो कलर है। ए जी गोशत दी थैलियां माशाल्लाह। ये जी चेक करो माशाल्लाह बहुत ही कमाल दे बकरे ने। बाकी इंशाल्लाह अपने डेरे ते उसो अपने डेरे ते माल मिल जैसी। अगर मिसाल के तौर पर तुम 200 बकरा चाहिए 200 बकरा मिल जैसी 500 चाहिए बकरा एरिया अलहमदुलिल्लाह अपनी लोकेशन है। और अपने पिंडा थावां दे काफ़ी दोस्त जेडे शौकीन होंदे बकरे पालते हैं तो इंशाल्लाह अपने को बकरे अच्छे मिल सन। अगर कोई बच्चों का शौकीन है तो बच्चे मिल जासन, चोलिस्तानी बच्चे मिल सन, हर नस्ल का बच्चा मिल जासी कुर्बानी वास्ते। बाकी माशाल्लाह दूसरे नंबर तो जोड़ा चेक करा रहे हैं माशाल्लाह ये भी बहुत ही कमाल का जोड़ा माशाल्लाह सफ़ेद मक्खी चीने सफ़ेद ताल माशाल्लाह चिट्टे चीने और बहुत ही प्यारा माशाल्लाह कलर है। चक मदरसा मंडी का प्यारा कलर है माशाल्लाह। ये चेक करो चौड़े सीने दे विच माशाल्लाह बहुत ही कमाल का जानवर है माशाल्लाह। ए जी दूसरे नंबर ते माशाल्लाह बकरे का फेस चेक करो कलर माशाल्लाह चेक करो बहुत ही कमाल का जानवर है माशाल्लाह जी। चेक करो चौड़े सीने दे विच हड्डी कम गोशत ज़्यादा माशाल्लाह हेल्दी बकरे ने जी। चेक करो बाकी लोकेशन माशाल्लाह अपनी जेड़ी दसी है और नंबर साडा स्क्रीन ते चलता पिया नंबर स्क्रीन ते व्हाट्सअप कॉल नंबर है। कोई दोस्त खरीदना चाहे बाकी अगर कोई बकरा तुम पसंद आ जाता इन्हें चो एक बकरा पसंद आ जाता 2 आ जाते हैं स्क्रीनशॉट फोटो लैके जनाब तुम व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं। बाकी बकरियां के मुँह चेक करा देने माशाल्लाह जी फ्रैश 2 दांत और दूसरा माशाल्लाह ए जी चेक करो माशाल्लाह ताज़ा 2 दांत हो रही है जी दांत डिगा रही है 3-4 दिन ते फ्रैश हो जासी। बाकी माशाल्लाह हेल्दी बकरे ने बहुत ही कमाल दे बकरे ने।
ये जी माशाल्लाह तीसरे नंबर ते जोड़ा चेक कर सकते हैं। बकरे माशाल्लाह 6 हो गए और माशाल्लाह नाल दे नाल तुहानू बकरे भी माशाल्लाह चेक करा दे। बकरे माशाल्लाह इक्को जने लेकिन तुहानू शनाख्त करा रहे हैं कि ताकि तुहानू पता होवे कि यार किस तरह के बकरे ने और किवें बकरे चेक करा रहे हैं। बाकी माशाल्लाह हेल्दी बकरे ने जी। फेस चेक करो, फेस ही माशाल्लाह बड़ा कमाल दा है। ये जी चेक करो माशाल्लाह चौड़े सीने दे विच बड़े कमाल दे बकरे ने। ये जी माशाल्लाह मुंह 2 दंद और माशाल्लाह बेहतरीन है। हेल्दी बकरे ने माशाल्लाह खट्टा मक्खी चीना कलर बेहतरीन माशाल्लाह। ये भी एदा फेस भी चेक करो, पशम माशाल्लाह बरीक और चौड़े सीने दे विच माशाल्लाह गोशत दी थैलियां तैयारियां बकरां दी फुल ने। बहुत ही प्यारे माशाल्लाह बकरे ने। ये जी चेक करो रेट भी इंशाल्लाह शहजाद गोट फार्म दा मुनासिब होसी। बकरा माशाल्लाह 2 दंद खस्सी बकरा माशाल्लाह। और खासियत है कि सारे 2 दांत खस्सी बकरे, कोई 1-2 बकरे ने जेडे 4 दांत ने। और माशाल्लाह बकरे माशाल्लाह हिक्को जाए, वजनी हिक्को जाए और कलर कद भी हिक्को जाए माशाल्लाह। बेहतरीन बकरे ने। ए जी नंबर माशाल्लाह 4 ते जोड़ा आ गया सफेद मक्खी चीने माशाल्लाह। बहुत ही कमाल का जोड़ा माशाल्लाह। तैयारियां बकरां दी चेक करो माशाल्लाह, गोशत दी थैलियां और बड़ा ही कमाल का जोड़ा माशाल्लाह। बाकी साड़ी वीडियो एंड तक वेखी करो ताकि तुहानू साढ़े रेट का भी पता चले कि शहजाद गोट फार्म का किस तरह का रेट है। मंडिया का भी रेट भी तुहानू चेक करेने, विजिट भी करेने और इंशाल्लाह अपने जेड़ा बकरे मुनासिब ही होसन। बाकी माशाल्लाह चौड़े सीने छातियाँ माशाल्लाह चेक कर सकते हैं। गोल माशाल्लाह गोशत दे भरे गुलगुले बकरे ने माशाल्लाह, गोल माशाल्लाह। ए जी चेक करो माशाल्लाह, ये भी माशाल्लाह बहुत ही कमाल का बकरा है जी। गोशत दी थैलियां माशाल्लाह चेक करो, तैयारियां बकरां दी बेहतरीन ने और बड़े ही कमाल दे माशाल्लाह। जिंदा वजन 80-85 kg जिंदा वजन है। जेड़ा वजन दस रहे कन्फर्म हो सी। कोई भाई आके इतने तोलना चाहे ना कि यार शहजाद भाई तुसा गलत बयानी कर रहे हैं, आप तोल के बकरे दिसा है। क्योंकि जेड़ा वजन है आप दसना है, आप गलत बयानी नहीं करनी। क्योंकि बाज़ ऐसे लोग होंगे कि जेड़ा 20 किलो 30 किलो वजन ज्यादा दस देंगे। भाई गलत बयानी नहीं करनी, तुसी भी कुर्बानी करिए और अल्लाह दे राह ते देवने जानवर। और इंशाल्लाह तुहाडे नाल भी भाईचारा इंशाल्लाह रासी और बकरे इंशाल्लाह जासन तुहाडा दिल खुश हो सी। और वजन भी जेड़ा दस रहे कन्फर्म हो सी माशाल्लाह। नंबर 4 ते जोड़ा आ गया, बड़ा ही कमाल का जोड़ा माशाल्लाह। तैयारियां चेक करो, गोल बकरे ने माशाल्लाह, बहुत ही प्यारे। ये जी माशाल्लाह नंबर 5 ते जोड़ा आ गया माशाल्लाह। 10 बकरे हो गए, बड़े ही कमाल दे माशाल्लाह। एक दूसरे तो वधिया कलर माशाल्लाह, सेम टू सेम सफेद मक्खी चीने, बड़े ही कमाल दे माशाल्लाह। ये जी चेक करो माशाल्लाह, मोटे ताजे बहुत ही प्यारे माशाल्लाह बकरे ने। ये जी चेक करो माशाल्लाह, जिंदा वजन इन्हां दा 85 kg जिंदा वजन माशाल्लाह, बड़े ही कमाल दे। और माशाल्लाह मुंह चेक करो, फ्रेश 2 दंद। ये जी चेक करो माशाल्लाह, फ्रेश ये भी 2 दंद दे। गोशत दी थैलियां माशाल्लाह, बड़े ही कमाल दे बकरे ने। बाकी कोई दोस्त खरीदना चाहे, बाकी रेट भी मुनासिब हो सी। वीडियो तुसी एंड तक लाजमी देखनी ताकि तुहानू मंडिया का रेट और शहजाद गोट फार्म का रेट का तुहानू पता चले कि किस तरह के रेट चलते पे ने। इंशाल्लाह तुसी हर जाते विजिट भी कीतो सी। कई दोस्त ऐसे ने कि जिन्हें ना मंडिया ते भी विजिट करते हैं, फार्मा ते विजिट करते हैं। इंशाल्लाह अपने डेरे ते आओ, फार्म ते विजिट करो। इंशाल्लाह जेड़ा रेट हो सी अपना बिल्कुल मकूल और जायज़ रेट होना। ये जी माशाल्लाह चेक करो नंबर 6 ते जोड़ा आ गया, 12 बकरे हो गए बेहतरीन। और माशाल्लाह गोशत दी थैलियां बकरे ने माशाल्लाह जी। बकरे का सीना चेक करो और बहुत ही कमाल का माशाल्लाह बकरा है। ये जी चेक करो माशाल्लाह, पशमा बकरा दी बेहतरीन है माशाल्लाह, बिल्कुल बरीक पशमा और शो कलर दे विच माशाल्लाह। ये जी सफेद मक्खी चीना और खट्टा मक्खी चीना माशाल्लाह बकरा चेक कर सकते हैं। जोड़ा बहुत ही कमाल का माशाल्लाह 6वें नंबर ते। और माशाल्लाह गोशत दी थैलियां जी, चौड़े सीने दे विच माशाल्लाह, बड़ा ही कमाल का बकरा है जी। ये जी चेक करो माशाल्लाह, बहुत ही कमाल दे बकरे ने। बाकी लोकेशन है तहसील हासिलपुर, ज़िला बहावलपुर लगता है। हैड सलाम दरिया सतलुज दे नाल असी रिहायशी हैं। बाकी कोई दोस्त खरीदना चाहे लोकेशन दस दी है और ज़िला भी हाड़ी सानू ना लगता है। बाकी रेट भी इंशाल्लाह मुनासिब हो जासी। ये जी 7वें नंबर ते जोड़ा चेक करा दी है माशाल्लाह, बड़े ही कमाल दे 14 बकरे हो गए माशाल्लाह। ये जी माशाल्लाह एक बकरा जेड़ा ये माशाल्लाह सफेद मक्खी चीना जेड़ा आ रही है, वड्डा बकरा जनाब 110 kg वाला माशाल्लाह 100+ वाला बकरा। और है माशाल्लाह बकरा जी 80-85 kg वाला। बाकी माशाल्लाह इहदा 50 किलो कन्फर्म गोश्त हो सी। इंशाल्लाह 70% गोश्त वाले बकरे चेक करा रहे हैं माशाल्लाह, जेड़े फुल तैयारी वाले बकरे ने माशाल्लाह। ये जी बकरा चेक करो माशाल्लाह, चौड़े सीने दे विच बड़ा ही कमाल दा है। ये जी मुँह माशाल्लाह चेक कर सकते हैं। ये जी 4 दंद है माशाल्लाह, बहुत ही कमाल का बकरा माशाल्लाह। गोल गोशत दी थैलियां
और माशाल्लाह ए बकरा जी 110 kg जिंदा वजन वाला 65 किलो गोश्त वाला 65 तो 70 kg माशाल्लाह। 41 इंच हाइट है, बहुत ही कमाल दा माशाल्लाह बकरा, गोश्त दी थैली है माशाल्लाह, और बहुत ही कमाल दा माशाल्लाह बकरा है जी। मुंह भी चेक करा देना तो माशाल्लाह बकरे दी कंड चेक कर सकते हैं, कंड बेहतरीन है। ये जी चेक करो माशाल्लाह, मुंह ये भी 4 दंद है, बहुत ही कमाल दे बकरे ने माशाल्लाह, एक दूसरे तो चढ़ते बकरे। और माशाल्लाह जी चेक करो, ये तो जनाब 7वें नंबर ते जोड़ा चेक करा दिता है, 14 बकरे हो गए। ये जी 8वें नंबर ते जोड़ा चेक करा दे भी माशाल्लाह, बहुत ही कमाल दा जोड़ा है। ये माशाल्लाह तकरीबन इन्हां दा जेड़ा गोश्त है 45 तो 50 kg गोश्त है पिया, और जिंदा वजन इन्हां दा 80 kg 75 तो 80 kg। सफेद मक्खी चीने सफेद ताल विच माशाल्लाह बड़े कमाल दे बकरे ने माशाल्लाह, शो कलर और चौड़े सीने दे विच माशाल्लाह। इस बकरे की तैयारी चेक करो माशाल्लाह, और बहुत ही प्यारा माशाल्लाह बकरा। इस बकरे का 50 किलो कन्फर्म जनाब दा गोश्त है। 70% गोश्त वाले बकरे तुम चेक करा रहे हैं। ये जी चेक करो माशाल्लाह 4 दंद, और ये भी माशाल्लाह 2 दंद। ये माशाल्लाह चेक करो, बहुत ही कमाल दे माशाल्लाह बकरे ने। बाकी रेट करन जनाब असा रेट करते पे, बाकी मंडी का रेट भी तुम चेक करें, मंडी का विजिट करें, रेट दसने तुहानू। इस तरह के बकरों का जनाब रेट 1,60,70,000 मांग लेंदे ने, लेकिन जनाब असा मंडियां कोई गल नहीं करनी, अपने फार्म की गल है। इंशाल्लाह शहजाद गोट फार्म से तुहानू बिल्कुल मुनासिब कीमत के जानवर मिल से। बाकी जनाब 1,40,000 बकरे लग से। ए बकरा जी 17वें नंबर से चेक करा देने माशाल्लाह, 17वां और आखिरी नंबर से माशाल्लाह बकरा चेक कर सकते हैं। बड़ा ही कमाल का माशाल्लाह शो कलर लाल मक्खी चीने प्राण के माशाल्लाह बकरा माशाल्लाह चेक करो, गोश्त दी थैली, और माशाल्लाह दा गोश्त तकरीबन 55 किलो गोश्त वाला बकरा है माशाल्लाह, चेक कर सकते हैं। वो माशाल्लाह फ्रैश 2 दंद खस्सी बकरे माशाल्लाह, 2 दंद खस्सी बकरे, बड़े कमाल दे माशाल्लाह, एक दूसरे तो चढ़ते बकरे ने। ये चेक करो माशाल्लाह, 1,40,000 डिमांड की थी। बाकी कोई दोस्त आके खरीदना चाहे, बाकी लोकेशन भी दस दी है। कार्गो ऑनलाइन मंगवाना चाहे, कार्गो सर्विस पूरे पाकिस्तान मौजूद है। जेड़े शहर को वो शहर कार्गो हो जासे। बाकी भाई अगर इतने आते खरीदो, इतों आते तुसी खरीदो, लोकेशन दसी है। बाकी रेट च गुंजाइश हो जासी, अपने इलाके का विजिट भी करा दिसा। अगर तुम होर अरेंजमेंट बकरे चाहिए होर कर दिसा, अरेंजमेंट कर दिसा बकरे होर, तुम 200 बकरा चाहिए हो, 100 बकरा चाहिए हो, 100 प्लस वाले बकरे चाहिए हो, तकरीबन तुहानू 3-3 मन गोश्त वाले बकरे चाहिए हो, वो भी मिल जाते हैं। शहजाद गोट फार्म से मिल से। इंशाल्लाह अपने नंबर से रबता करो, व्हाट्सअप कॉल नंबर है पिया। बच्चे तुहानू चाहिए बच्चे मिल जाते हैं, चोलिस्तानी बच्चे। अगर तुसी मिसाल के तौर पर चोलिस्तानी बच्चा तुसा 10 मन वाला लवना हो, भी मिल जासी। 5 मन वाला, 6 मन वाला, 7 मन वाला, हर तरह का मिल सी। बाकी शहजाद गोट फार्म का नंबर जो स्क्रीन पर चलता पिया, इस नंबर पर रबता करके तुसी मंगवा सकते हैं। बाकी माशाल्लाह बकरे तुहानू तसल्ली नाल चेक करा रहे हैं, चलते फिरदे चेक करा रहे हैं, बिल्कुल सेहतमंद और एक्टिव चीज़ा ने माशाल्लाह। ये जी चेक करो, बड़े कमाल दे बकरे ने माशाल्लाह, एक दूसरे तो वधिया चढ़ते बकरे ने माशाल्लाह चेक करो। बाकी दोस्तों आज द रेट और माशाल्लाह बकरे चेक करा देते हैं। अगर वीडियो पसंद है, वीडियो लाइक करना है, चैनल सब्सक्राइब करना है, और कमेंट करके दसना आज वीडियो और रेट किस तरह का लगा।